बालकांड प्रथम सोपान दोहा नंबर 104। प्रथमी मैं कही शिव चरित बूझा परम तुम्हार, सुचि सेवक तुम्हें राम के रहित समस्त विकार। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रवौ सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विर संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अर्थात मैंने पहले ही शिव जी का चरित्र कहकर तुम्हारा भेद समझ लिया। तुम श्री रामचंद्र जी के पवित्र सेवक हो और समस्त दोषों से रहित हो। चौपाई। मैं जाना तुम्हार गुण शीला, केहू सुनूं अब रघुपति लीला। सुनु मुनि आजू समागम, तोरे कही न जाई जस सुखू मन मोरे। अर्थात मैंने तुम्हारा गुण और शील जान लिया, अब मैं श्री रघुनाथ जी की लीला कहता हूँ। सुनो हे मुनि, सुनो, आज तुम्हारे मिलने से मेरे मन में जो आनंद हुआ है वह कहा नहीं जा सकता। रामचरित अति अमित मुनीसा, कही न सकी सतकोटि अहिसा। तदपि जथाश्रुत कहू बखानी, सुमरी गिरापति प्रभु धनु पानी। अर्थात हे मुनीश्वर, रामचरित्र अत्यंत अपार है, 100 करोड़ शेष जी भी उसे नहीं कह सकते। तथापि जैसे मैंने सुना है वैसा वाणी के समान प्रेरक और हाथ में धनुष लिए प्रभु श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके कहता हूँ। सारद दारू नारी सम स्वामी, रामु सूत्रधर अंतर्जामी। जेहि पर कृपा करी जनु जानी, कभी उर अजीर्ण चावही बानी। अर्थात सरस्वती जी कठपुतली के समान है और अंतर्यामी स्वामी श्री रामचंद्र जी सूत पकड़कर कठपुतली को नचाने वाले सूत्रधार हैं। अपना भक्त जानकर जिस कवि पर वे कृपा करते हैं उसके हृदय रूपी आंगन में सरस्वती को वे नचाया करते हैं। प्रणवौ सोई कृपाल रघुनाथा, बरनऊ बिसद तासु गुण गाथा। परम रम्य गिरिवरी कैलासु, सदा जहाँ शिव उमा निवासु। अर्थात उन्हीं कृपालु श्री रघुनाथ जी को मैं प्रणाम करता हूँ और उन्हीं के निर्मल गुणों की कथा कहता हूँ। कैलाश पर्वतों में श्रेष्ठ और बहुत ही रमणीय है, जहाँ शिव पार्वती जी सदा निवास करते हैं। दोहा नंबर 105। सिद्ध तपोधन जोगी जन, सुर किन्नर मुनि वृंद। बसी तहाँ सुकृति सकल, सेवी शिव सुख कंद। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रव सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल वृष संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अर्थात सिद्ध तपस्वी योगीगण देवता किन्नर और मुनियों के समूह उस पर्वत पर रहते हैं। वे सब बड़े पुण्यात्मा हैं और आनंद कंद श्री महादेव जी की सेवा करते हैं। चौपाई। हरिहर विमुख धर्म रति नाही, ते नर तह सपने नहीं न जाही। तेहि गिरि पर बट बिटप विशाला, नित भूतन नूतन सुंदर सब काला। अर्थात जो भगवान विष्णु और महादेव जी से विमुख हैं और जिनकी धर्म में प्रीति नहीं है, वे लोग स्वप्न में भी वहां नहीं जा सकते। उस पर्वत पर एक विशाल बरगद का पेड़ है जो नित्य नवीन और सब काल 6 ऋतुओं में सुंदर रहता है। त्रिविध समीर सुशीतली छाया, शिव विश्राम बिटप श्रुति गाया। एक बार ते ही तर प्रभु गेऊ, तरु बिलो की उर अति सुखु भेऊ। अर्थात वहाँ तीनों प्रकार की शीतल मंद और सुगंध वायु बहती रहती है और उसकी छाया बड़ी ठंडी रहती है। वह शिव जी के विश्राम करने का वृक्ष है जिसे वेदों ने गाया है। एक बार प्रभु श्री शिव जी उस वृक्ष के नीचे गए और उसे देखकर उनके हृदय में बहुत आनंद हुआ। निज कर दासी नाग रिपुछाला, बैठे सहजी शंभु कृपाला। कुंद इंदु दर गौर शरीरा, भुज प्रलम्ब परिधन मुनि चीरा। अर्थात अपने हाथ से बागंबर बिछाकर कृपालु शिवजी स्वभाव से ही बिना किसी खास प्रयोजन के वहां बैठ गए। कुंद के पुष्प, चंद्रमा और शंख के समान उनका गौर शरीर था। बड़ी लंबी भुजाएं थी और वो मुनियों के से वल्कल वस्त्र धारण किए हुए थे। तरुण अरुण अम्बुज समचरना, नख दूती भगत हृदय तम हरना। भुजग भूति भूषण त्रिपुरारी, आननु शरद चंद छविहारी। अर्थात उनके चरण नए पूर्ण रूप से खिले हुए लाल कमल के समान थे। नखों की ज्योति भक्तों के हृदय का अंधकार हरने वाली थी। सांप और भस्मी उनके भूषण थे।
और उन त्रिपुरासुर के शत्रु शिव जी का मुख शरद पूर्णिमा के चंद्रमा की शोभा को भी हरने वाला, फीकी करने वाला था। दोहा नंबर 106। जटा मुकुट सुर सरित सिर लोचन नलिन विशाल, नीलकंठ लावण्य निधि सो बाल विदु बाल। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगलहारी, द्रव सुदर्शत अजर बिहारी, दीन दयाल वृष संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अर्थात उनके सिर पर जटाओं का मुकुट और गंगा जी शोभायमान थी। कमल के समान बड़े बड़े नेत्र थे, उनका नीलकंठ था और वे सुंदरता के भंडार थे। उनके मस्तक पर द्वितीय का चंद्रमा शोभित था। चौपाई। बैठे सोए काम रिपु कैसे, धरे शरीरु शांत रसु जैसे। पार्वती भल अवसरु जानी, गई शंभु पही मातु भवानी। अर्थात कामदेव के शत्रु शिव जी वहां बैठे हुए ऐसे शोभित हो रहे थे मानो शांत रसी शरीर धारण किए बैठा हो। अच्छा मौका जानकर शिव पत्नी माता पार्वती जी उनके पास गईं। जानी प्रिया आद्रुवती कीना, बाम भाग आसनु हर दीना। बैठी शिव समीप हर्षाई, पूर्व जन्म कथा चित आई। अर्थात अपनी प्यारी पत्नी जानकर शिव जी ने उनका बहुत आदर सत्कार किया और अपनी बाईं ओर बैठने के लिए आसन दिया। पार्वती जी प्रसन्न होकर शिव जी के पास बैठ गईं। उन्हें पिछले जन्म की कथा स्मरण हो आई। पति है हेतु अधिक अनुमानी, बेसी उमा बोली प्रिय बानी। कथा जो सकल लोक हितकारी, सोई पूछन च सैल कुमारी। अर्थात स्वामी के हृदय में अपने ऊपर पहले की अपेक्षा अधिक प्रेम समझकर पार्वती जी हंसकर प्रिय वचन बोली। याज्ञवल्क्य जी कहते हैं कि जो कथा सब लोगों का हित करने वाली है उसे ही पार्वती जी पूछना चाहती हैं। विश्वनाथ मम नाथ पुरारी, त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी। चर अरु अचर नाग नर देवा, सकल कर ही पद पंकज सेवा। अर्थात पार्वती जी ने कहा, हे संसार के स्वामी, हे मेरे नाथ, हे त्रिपुरासुर का वध करने वाले, आपकी महिमा तीनों लोकों में विख्यात है। चर अचर नाग मनुष्य और देवता सभी आपके चरण कमलों की सेवा करते हैं। दोहा नंबर 107। प्रभु समृत सर्वज्ञ शिव, सकल कला गुणधाम। जोग ज्ञान वैराग्य निधि, प्रणत कल्प तरु नाम। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगलहारी, द्रव सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल वृष संभारी, अरुणात्म मम संकट भारी। अर्थात हे प्रभु, आप समर्थ सर्वज्ञ और कल्याण स्वरूप हैं, सब कलाओं और गुणों के निधान हैं और योग ज्ञान तथा वैराग्य के भंडार हैं। आपका नाम शरणागतों के लिए कल्प वृक्ष है। चौपाई। जो मोह पर प्रसन्न सुख राशि, जानिए सत्य मोहि निज दासी। तो प्रभु हरहु मोर अज्ञाना, कही रघुनाथ कथा विधि नाना। अर्थात हे सुख की राशि, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं और सचमुच मुझे अपनी दासी या अपनी सच्ची दासी जानते हैं, तो हे प्रभु, आप श्री रघुनाथ जी की नाना प्रकार की कथा कहकर मेरा ज्ञान दूर कीजिए। जासु भवनु सुर तरुतर होई, सही की दरिद्र जनित दुखु सोई। शशि भूषण अस हृदय विचारी, हरु नाथ मम मति भ्रम भारी। अर्थात जिसका घर कल्प वृक्ष के नीचे हो, वह भला दरिद्रता से उत्पन्न दुख को क्यों सहेगा। हे शशि भूषण, हे नाथ, हृदय में ऐसा विचार कर मेरी बुद्धि के भारी भ्रम को दूर कीजिए। प्रभु जय मुनि परमार्थवादी, कहिए राम कहू ब्रह्मनादि। शेष शारदा वेद पुराना, सकल करे रघुपति गुण नाना। अर्थात हे प्रभु, जो परमा और वक्ता मुनि हैं, वे श्री रामचंद्र जी को अनादि ब्रह्म कहते हैं, और शेष सरस्वती वेद और पुराण सभी श्री रघुनाथ जी का गुण गाते हैं। तुम्हें पुनि राम राम दिन राति, सादर जपू अनंग आराती। रामु सो अवध निरपति, सुत सोई की अज गुण अलख गति कोई। अर्थात और हे कामदेव के शत्रु, आप भी दिन रात आदर पूर्वक राम राम जपा करते हैं। ये राम वही अयोध्या के राजा के पुत्र हैं, या जन्म निर्गुण अगोचर
कोई और राम है। दोहा नंबर 108। जो निरपतन्य ते ब्रह्म किमी, नारी ब्रह्मति भोर। देखी चरित महिमा सुनत, ब्रह्मति बुद्धि अति मोर। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगलहारी, द्रव सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विरज संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। अर्थात वे यदि वे राजपुत्र हैं तो ब्रह्म कैसे, और यदि ब्रह्म है तो स्त्री के विरह में उनकी मति बावली कैसे हो गई। इधर उनके ऐसे चरित्र देखकर और उधर उनकी महिमा सुनकर मेरी बुद्धि अत्यंत चकरा रही है। चौपाई। जो अनिय व्यापक विभु कोई, क्यों बुझाई नाथ मोहि सो। अज्ञ जानी रिस उर जनि धरु, जेहि विधि मोह मिटे सोई करूं। अर्थात यदि इच्छा रहित व्यापक समर्थ ब्रह्म कोई और है तो हे नाथ मुझे उसे समझाकर कहिए, मुझे नादान समझकर मन में क्रोध न लाइए, जिस तरह मेरा मोह दूर हो वही कीजिए। मैं बंदी की राम प्रभुताई, अति भय विकल न तुम्ही सुनाए। तदपि मलिन मन बोधु नावा, सो फलु भली भांति हम पावा। अर्थात मैंने पिछले जन्म में वन में श्री रामचंद्र जी की प्रभुता देखी थी, परंतु अत्यंत भयभीत होने के कारण मैंने वह बात आपको सुनाई नहीं, तो भी मेरे मलिन मन को बोध न हुआ। उसका फल भी मैंने अच्छी तरह पा लिया। अजू कछु संशय मन मोरे, करू कृपा बिन बहु कर जोरे। प्रभु तब मोहि बहु भांति प्रबोधा, नाथ सो समुझी करू जनि क्रोधा। अर्थात अब भी मेरे मन में कुछ संदेह है, आप कृपा कीजिए, मैं हाथ जोड़कर विनती करती हूँ। हे प्रभु, आपने उस समय मुझे बहुत तरह से समझाया था, फिर भी मेरा संदेह नहीं गया। हे नाथ, यह सोचकर मुझ पर क्रोध न कीजिए। तब कर असवि मोह अब नाही, राम कथा पर रुचि मन माहे। क्यों पुनीत राम गुण गाथा, भुजग राजभूषण सुर गाथा। अर्थात अब मुझे पहले जैसा मोह नहीं है, अब तो मेरे मन में राम कथा सुनने की रुचि है। हे श्रीनाथ को अलंकार रूप में धारण करने वाले देवताओं के नाथ, आप श्री रामचंद्र जी के गुणों की पवित्र कथा कहिए। दोहा नंबर 109। बंदे पद धरी धरनी सिरु, विनय करऊ कर जोर। बरनऊ रघुबर बिसद जसु, श्रुति सिद्धांत निचोर। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगलहारी, द्रव सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल वृष संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम।